लूसी की मॉम है बेसिकली। आई गेस लूसी ऐसे ही मरी थी, इसी बाथरूम में ही मरी थी जब भी इसका हमेशा डोर खुला रहता है। ये क्या कर रही है लूसी? बेसिकली उसकी पुरानी स्टोरी बता रहे हैं, लाइक लूसी मरी थी, देखिए वही डॉल है, वही डॉल है, वही डॉल है, कोई बैड स्पिरिट है। ओह शिट, ओ लूसी का जबड़ा तोड़ दिया।